Hi, this is Sheetal, and I'm super happy to join you today on this live video, Facebook Live. And honestly, I've been waiting for this live interaction because आज का हमारा जो टॉपिक है वो इतना रेलेवेंट है फॉर वीमेन एंड ऑल्सो मैन, क्योंकि we coexist and we are interdependent on each other. So but because it is specially for women, because the topic is such that it is very connected to how men deal as well as support the lives and families. We are going to talk about guilt of working women today. Ab guilt matlab kya? Guilt doesn't really, it's not something which is the typical meaning of guilt, ke, oh my God, I've done something wrong. But it's more about the fact that we women, when we work, especially married women, jab kaam karna shuru karte hain, to you always feel ke, maybe, you know, you're not going to be able to give enough time to the family, to the husband, the in-laws, the extended family, to the children. और इस गिल्ट की वजह से इट इज़ एक्सट्रीमली डिफिकल्ट फॉर वीमेन टू ओपनली एंड कॉन्फिडेंटली कैरी ऑन विद देयर करियर्स. एंड व्हेन इट कम्स टू करियर्स, आज बहुत सारी वीमेन आर इनटू प्रोफेशंस, आर इनटू वेरीड काइंड ऑफ करियर्स एंड एक्सट्रीमली फुलफिलिंग करियर अपॉर्चुनिटीज दे लिव विद. But it does become difficult for them to carry on when they suffer with this guilt. Ab is guilt ka kya kiya jaye? Because family aur kaam dono ko balance to karna hi hai. And this balancing act sometimes seems to be very difficult for us. So how to deal with this situation? Ke guilt ko kis tarah se deal karke aage badhke we kind of go ahead in our careers is something we are going to talk about. And this we are going to talk about with a very, very prominent personality, Dr. Hina Shah, who is an expert in children's development, who is an expert in the behavioral sciences, and who has dealt with lots and lots of children through her school, Satyamev Jayate International School, where she teaches entrepreneurship to children from 1st standard to 12th standard. Besides this, Dr. Hina Shah, through her organization, International Center for Entrepreneurship and Career Development, has developed more than lakhs of women to become entrepreneurs. Ab ye jo ladies hain, jo mahilaye hain, the women I'm talking about, they were housewives. And through these entrepreneurship interventions of Dr. Hina Shah, they have become professional business owners, entrepreneurs. So unki ye journey kis tarah se unhone tay ki, and how Dr. Hina Shah in her personal life as well as through her professional life has led so many women to become professionals and do a good job at it is what we are going to discuss. And of course, the nitty-gritties of parenting, the nitty-gritties of balancing life, the nitty-gritties of dealing with the guilt and yet moving on. I'm waiting for Dr. Hina Shah to get online, and once she's there, we will start with our interaction. In the meantime, I have a lot of people. I have Vipul, I have Sheetal Desai. Hi, everybody. Javanika Ben, hi. Sonia, hi. Sejal Ben, Javeri, hi. It's good to have you online, and I hope we'll be able to have a very, very interesting interaction on this. We are going to have Dr. Hina Shah join us very soon. In the meantime, I would just like to kind of go a few steps ahead in terms of our discussion today. Because jab hum dekhte hain ki school mein, when we study, we see that we have the boys and the girls were studying together. And at that time, just a moment, Dr. Hina Shah is online. And I'm her. Just give us a few seconds till we.
I'm trying to get her online so that both of us can be online and we can interact. So just give us a few moments. Okay, I'm going to join Dr. Hinasha on her phone because I think we have a technical nag here. Give us a few seconds. Give us a few seconds. So we can have both the phones going on. So her phone also needs to be online, right? No, I'm on. Okay. So here we are, and I'm extremely happy to introduce Dr. Hinasha. I've already spoken about her. And let's begin with the very first question that we have had coming in from a lot of parts of the country. Dr. Hinasha, you have led hundreds and thousands of women of different strata of the society towards entrepreneurship. And these women were housewives, some educated, some not educated, but have become successful entrepreneurs through learning from you. How did you do that? How did you convert them from housewives and make this journey of theirs to become successful entrepreneurs, if you can share? See, making an entrepreneur also is an experience to make women independent. It's very important for women to become independent. And in our country, our social structure doesn't allow women to become independent. We never dream to be entrepreneur in our lives. Women are always dependent and they have to remain dependent. I always felt that women suffered because economically they have not been able to contribute in the family. And social structure always wanted these women to work for the family and for the children. I realized that when women are working on their own, they become much more independent economically and psychologically. Now, I'm sorry for this technical problem. Anyway, sometimes, you know, we are all ready to talk, but technology doesn't allow us to talk. However, Sheetal's question is, how did I make these women into entrepreneurs? Let me tell you, all women are interested to become something. They all dream when they go to school. They all dream when they go to colleges. They all dream when they pass out from the colleges. Of course, they dream to get married to a very handsome man. But thereafter also, for their own lives, they dream. But after the marriage, our social structure is such that they lose those dreams. और वो जब सपने चले जाते हैं तो वो सिर्फ घर का काम करते रह जाते हैं.
उसमें उनका साइकोलॉजिकल, इमोशनल और क्या कहते हैं, पर्सनल सफरिंग होता है. व्हेन आई रियलाइज दैट, आई थॉट दैट इफ वीमेन कैन बी कन्वर्टेड इनटू एंटरप्रेन्योर, मींस दे कैन डू देयर ओन बिजनेस एंड दे बिकम द इकोनॉमिकली एंड पावर इंडिपेंडेंट, देयर स्टेटस चेंजेस एंड दे बिकम मोर इम्पॉर्टेंट पर्सन इन द फैमिली, इन द कम्युनिटी एंड एट द नेशनल लेवल. देयरफॉर आई हैव ट्रेन्ड लार्ज नंबर ऑफ वुमेन एंड टू टेल देम टू थिंक दैट दे आर नॉट ओनली वुमेन बट दे आर द वुमेन हु कैन रियली वर्क इफ दे नो हाउ टू गो अबाउट इट. वेरी इंटरेस्टिंग. आई वुड फर्दर लाइक टू नो दैट व्हेन यू हैव डेल्ट विद सो मेनी वुमेन, आई एम श्योर यू मस्ट हैव ऑल्सो गॉट टू नो सो मेनी चैलेंजेस दैट दे मस्ट हैव फेस्ड ड्यूरिंग दिस प्रोसेस ऑफ बिकमिंग एंटरप्रेन्योर्स. Would you be able to throw some light on what kind of challenges did these women face when they decided to work as a professional? See, when we are born as a woman, there are challenges. There are challenges at all the levels. If women are interested in studying more, there are families who allow them to. There are families who said, नहीं, आप शादी कर लो, अब आगे नहीं पढ़ना है. अगर कुछ बनना है, नहीं नहीं अभी कुछ नहीं बनना, तुमको क्या बनना है, क्यों मेहनत करनी है तुम्हें, तो शादी करके घर ही चलाना है. सो ये चैलेंज सबसे पहला होता है. तो जब इन महिलाओं को, जिन व्हेन आई वर्क विद वुमेन, वुमेन ऑफ अर्बन एरियाज, वुमेन ऑफ रूरल एरियाज, मोस्टली अर्बन एरियाज, इन रूरल एरियाज वुमेन आर रेडी टू वर्क. इन लो इनकम ग्रुप वुमेन नीड टू वर्क, क्योंकि उनको घर चलाने के लिए they have to manage with the income what they are drawing. और वो काम करती हैं, उन्होंने accepted fact कर लिया है कि भाई मुझे तो कमाना है और मुझे मेरा घर चलाना. सो उनको psychological suffering नहीं होता है कि मैं women हूँ क्या हुआ. लेकिन अगर हम इन महिलाओं की बात करें तो they suffer psychologically because इनका घर में कोई importance नहीं होता है. उनको सिर्फ खाना बनाना होता है, उनको बच्चे रेज करना होता है, और हमारा कस्टम, हमारा सोशलाइजेशन ट्रेडिशन ये कहता है कि आपने शादी कर ली तो अब आपको फैमिली के, फैमिली में आके सर्व करना है और आपको दूसरों के लिए काम करना है. तो इस चेंज को लाने में इन लेडीज़ को, इन वेमेन को जब मैं मिली तो कहती थी हाँ हमें भी कुछ अपना बिजनेस करना है, लेकिन हम कैसे करें, हम तो मदर है, हम तो वाइफ है, हम तो बहन है, हम कुछ कर ही नहीं सकते हैं. तो मुझे उनका माइंड चेंज करने में बहुत बहुत चैलेंजेस मिले कि भाई तुम विमेन हो फिर भी तुम कर सकते हो. तो ये विमेन आके मुझे कहने लगी कि नहीं हमको तो सास को देखना है, हस्बैंड को देखना है, बच्चों को देखना है, हम कैसे करें. तो मैंने उनको सिखाना था कि आप मदर हो, आप वाइफ हो, आप डॉटर हो, लेकिन आप एक इंडिपेंडेंट व्यक्ति भी हो और अपने लिए अगर टाइम निकाल सको तो आप एक इंडिपेंडेंट एंटरप्रेन्योर भी बन सकते हो. तो इस सोच को चेंज करने में मुझे बहुत वक्त लगा और उस ट्रेनिंग के दौरान हमने उसको चेंज किया. ये विमेन जो होती हैं वो बहुत डिपेंडेंट होती है, फैमिली में डिपेंडेंट होती है, सिर्फ खाना बनाना और सर्व करना ही वो मानती हैं. तो इस डिपेंडेंसी को हटा के हमने उनको इंडिपेंडेंट बनाया साइकोलॉजिकली और सोशली, और जब वो कमाने लगी तब उनका स्टेटस बदलने लगा. और इस तरह से ये विमेन को, जो उसमें से कुछ टीचर्स थी, कोई बैंक में काम करती थी, कोई कहीं सर्विस करती, लेकिन एंटरप्रेन्योर जब बनी तो उनका सोचने का तरीका बदला और वो उसमें बहुत अच्छी तरह से कमाने लगी. और जैसे कमाने लगी तो उनका, उनके फैमिली में बच्चों के सामने, हस्बैंड के सामने, फैमिली के सामने एक इम्पोर्टेंस बन गया. तो इस तरह से हज़ारों महिलाओं को, हज़ारों वेमेन को हमने एंटरप्रेन्योर बनाया है. वो बिजनेस करती हैं, ट्यूबलाइट चौक बनाती हैं, ओममीटर बनाती हैं, मल्टीमीटर्स बनाती हैं, किसी भी पुरुष प्राधान्य बिजनेस में वो भी बिजनेस करती है. थैंक यू सो मच मैम. इनफैक्ट लेट मी टॉक अबाउट नाउ यू हियर, बिकॉज यू योरसेल्फ हैव बीन एन एंटरप्रेन्योर एंड यू स्टार्टेड दिस
whole movement of developing women entrepreneurs almost 33 years back. But before that, you had your own business and your own enterprise. How was your experience as a woman in those days when not so many women would step out? Even now, the percentage, I'm sure, is much lower. But back then, it was even more tough. So how was your experience towards becoming an entrepreneur? And please share with us, what were the personal challenges that you faced as a woman while you traveled this whole journey from being a postgraduate to an international expert on entrepreneurship? See, when I decided to work after marriage, it was a whole feeling of guilt. Now I am married, I cannot work. Now I am married, I have to cook at home. I have to please my mother-in-law. I have to please my husband. I have to look after that, and that's it. तो ये जो गिल्ट होता है जिसे कहते हैं कि कहीं गलत फील करना, तो ये फीलिंग काम करने की आई, एंटरप्रेन्योर बनने की आई, कुछ करने की आई, तो जब तक मैं अपने पेरेंट्स के घर में थी मुझे कोई गिल्ट नहीं थी. मुझे जो करना था मैं कर सकती थी, इतनी इंडिपेंडेंस था. मदर है, फादर है, उनके सामने मुझे सोशल स्ट्रक्चर में कहीं बैठना नहीं था. एज अ डॉटर आई हैड अ लॉट ऑफ फ्रीडम, मैं काफ़ी कुछ कर सकती थी. लेकिन जैसे ही शादी हुई और उसके बाद जब मैंने कुछ करने का सोचा, तो सबसे पहले सबने बोला तुम्हें क्यों करना है, तुम्हारे हस्बैंड तो कमाते हैं इनफ, तो तुम्हें कुछ करना नहीं चाहिए. तो मैंने सोचा हाँ, मुझे कुछ नहीं करना चाहिए, अब तो मैं हीना नहीं हूँ, अब तो मैं बहू हूँ, अब तो मैं वाइफ हूँ. तो मैंने कहा ठीक है. उसके बाद कहा कि अच्छा, तुमको वो तो नहीं करना है, लेकिन घर में सुबह उठ के शादी के बाद फादर इन लॉ के लिए सुबह 7 बजे चाय बनानी है, हस्बैंड के लिए सुबह 8 बजे बनानी है, मदर इन लॉ के लिए 7:30 बजे बनानी है, और ख़ुद के लिए जब इच्छा हो तब बनानी है. तो मैंने सोचा मुझे तो खाली चाय बनानी है. उन्होंने कहा हाँ वो तो ठीक है, वो 8 बजे तक, उसके बाद तुमको खाना बनाना है. मेरी सिस्टर इन लॉ स्कूल जाएगी तो 9 बजे उसको खाना बना के देना है, दूसरी सिस्टर इन लॉ कॉलेज जाएगी तो उसको 12 बजे देना है, ब्रदर इन लॉ आएंगे तो उसको 1:30 बजे खाना देना. तो मुझे मेरा रूटीन बताया गया, उस रूटीन में मुझे कुछ भी करने का कोई मौका नहीं था. और उस रूटीन में जब मैंने ये काम शुरू किया तो मैं बहुत अपने आप के साथ गिल्टी महसूस करने लगी कि अरे हिना, तुमने MSc पढ़ा, तुम PhD परस्यू कर रही थी, और अभी तुमको सिर्फ चाय बनाने के लिए टाइम देखना और खाना बनाने के लिए टाइम देखना है. ये तो बहुत ही सफरिंग था, पूरा साइकोलॉजिकल सफरिंग, पूरा डिप्रेशन था. और मैं कहूँगी कि मैं उससे ज़्यादा कुछ नहीं कर सकी, क्योंकि मैं बहुत गिल्टी थी. क्योंकि फिर सभी कहते हैं शादी के बाद तो तुमको यही करना है, मेरी मदर इन लॉ कहेगी कि हाँ तुमको तो यही काम करना है. इस माहौल में जब मैंने डिसाइड किया कि मुझे तो कुछ अब अपना करना है, मेरे हस्बैंड ने बोला तुमको करना है तो करो, अगर तुम्हारे में हिम्मत है तो तुम करो. तो मैंने घर के बाहर काम शुरू किया. तो घर के बाहर जैसे मैंने काम शुरू किया तो ऐसा होता था कि मैं 10 बजे की चाय, 10 बजे का खाना, 12 बजे का खाना मैं नहीं बना सकती थी. तो वो मेरे फैमिली मेंबर्स के ऊपर गया. तो मैं जब खाना खाने के लिए 1:30 बजे आती थी तो मुझसे कहते थे वो बाजू वाले की बहू है ना, वो तो हमेशा खाना तैयार रखती है, हमारी बहू आती है तो हमको उसको तैयार करके देना पड़ता है. हाउ डिड दैट मेक यू फील? ओ गॉश, पूरे इट इज़ अ पैंग ऑफ गिल्ट गोज टू योर स्टमक. खाने की तो इच्छा ही नहीं होती है, मुझे लगता था मैं मर जाऊं, मैं कुछ गलत कर रही हूं. और ये गलती का एहसास इतना ज़्यादा होता है कि हमें काम करने के लिए रोकता है. बहुत इंटरनल स्ट्रगल होती है कि हाँ मुझे करना है तो मैं ये नहीं कर सकूंगी, ये नहीं कर सकूंगी और कर सकूंगी के बीच की जो स्ट्रगल है बहुत ज़्यादा होती है. और ये गिल्ट आज भी मैं महसूस करती हूँ, आज शादी को 40 साल हो गए, तब भी 35 साल हो गए तब भी. तो ये गिल्ट अब ऐसी है, आप पूछोगे कि ये कौन सी गिल्ट है, तो मेरी बेटियाँ अभी शादी के लायक हो गई, शादी नहीं कर रही हैं. तो मुझे लगता है कि मैंने क्या किया कि वो लोग शादी नहीं कर रही हैं, कहीं मेरी शादी देख के तो शादी नहीं कर रही, ऐसा नहीं है. तो ये गिल्ट की स्टोरी हमारे साथ हमेशा रहेगी. तो बट इन स्पाइट ऑफ द गिल्ट, आई वुड से के गिल्ट एज अ वर्किंग वुमन एंड एज अ वर्किंग मदर, दीज आर टू डिफरेंट टाइप्स ऑफ गिल्ट्स दैट, एंड रादर लाइक अ ग्रेजुएशन.
Because like you said, that once you got married, there was this whole guilt feeling about not coping up with the family expectations by the in-laws. It was not coping up. Huh? Coping up का problem नहीं था. Yeah. Cope तो मैं करती थी. Yeah. लेकिन मैं बाहर जाने के वक्त जो काम नहीं कर सकती थी उसका मुझे guilt. Correct. मैं कोप करके जाती थी, खाना बना के जाती थी मैं. Right. खाली इतना ही फर्क था कि उनको ठंडा खाना पड़ता था, रोटियां गर्म नहीं होती थी. सो कोपिंग का प्रॉब्लम नहीं था, लेकिन जो हमारा माहौल है, क्योंकि स्ट्रक्चर ही नहीं, मेरी नानी को, मेरी दादी को, मेरी मदर को मैंने देखा है कि वो हमेशा घर का काम करे और हस्बैंड आए तो 5 बजे बेल बजे तो चाय बना के दे. Right. वो हमारी आदर्श महिला, आदर्श स्त्री हमारे देश की गिनी जाती. उस आदर्श में से दूसरे आदर्श को ढूंढने में बहुत ही गिल्टी फील होता है और ये जर्नी बहुत डिफिकल्ट होती है. इस अंदर की लड़ाई में हमें जूझना पड़ता है, उसमें से बाहर आना पड़ता है, और ये मैंने किया. और दूसरी महिलाओं को ये ना करना पड़े इसलिए मैंने उनको ट्रेन करके एंटरप्रेन्योर बनाया. बट इन कनेक्शन टू व्हाट यू जस्ट सेड कि यू हैड योर ओन चिल्ड्रन. And when you had children, तब situation और भी change हुई होगी. And at different ages and different stages of your children growing up, did you feel the guilt? And how did you deal with that? Because you were working, you had your organization which had just started, वो grow कर रहा था, आपका काम बढ़ रहा था, आपको काफ़ी travel करना पड़ता था. तो इन हालात में आपने इस गिल्ट के साथ या इस सिचुएशन के साथ कैसे डील किया? देखिए, जो महिलाएं अभी मुझे सुन रही हैं वो भी ज़रूर मानेंगी कि अगर आपको ऑफिस के लिए 9 बजे निकलना है तो आपको गिल्टी फील होगा कि अरे मुझे घर छोड़ के जाना पड़ रहा है, हस्बैंड अकेला होगा, बच्चे अकेले होंगे. ये गिल्ट, ये हमारा सोसाइटी का बना हुआ माहौल ऐसा है कि हमें ये करना ही है और अगर हम ये नहीं कर सकते हैं तो हम गलत है, और हम गलत है कि गिल्ट में हम पड़े रहते. लेकिन जब मैंने सोचा कि आई वुड लाइक टू हैव माई फैमिली, तो मुझे सबने कहा कि काम करोगे तो कैसे करोगे, क्योंकि मेरा फैमिली था, मेरे बच्चे को मुझे जन्म देना था, तो मुझे उसके लिए कोई गिल्ट फील नहीं. मैंने कहा क्या बात है, मेरा बच्चा है वो तो मुझे समझेगा ना, उसको तो ज़रूर समझना है कि मैं उसकी मदर हूँ और मैं ऐसा काम करूँ. तो मैंने मेरी प्रेगनेंसी के वक्त मुझे कोई गिल्टी नहीं था, मैं घर का काम भी करती थी और मैं ऑफिस का काम भी करती थी. मेरी दो बेटियां हैं और दोनों बेटियों के बाद मैं जब हॉस्पिटल गई, लास्ट दिन तक मैंने काम किया है, मैंने ड्राइव किया है, मैंने हर घर का काम किया है, हर फैमिली का काम किया है और मैं गई हूँ. इसलिए मुझे, जब मैंने बच्चों के लिए प्लानिंग किया तो मुझे कोई गिल्ट नहीं थी. लेकिन जब बच्चे आए तो मुझे तो कोई गिल्ट नहीं था, क्योंकि आई वॉज एंजॉइंग एवरी बिट ऑफ माई चाइल्ड, और इसके लिए मुझे बड़ी खुशी थी, और आई थिंक हर मदर को उसकी खुशी होती है. अब प्रॉब्लम कहाँ आती है कि जब उस बच्चे को छोड़ के काम शुरू करने की बात आती है, तब उसी बच्चे को घर में सुला के अगर मैं खाना बनाती हूँ तो मुझे गिल्टी फील नहीं होता. उसी बच्चे को मैं खेलने देती हूँ और मैं मेहमान आते हैं तो काम करती हूँ तो गिल्टी फील नहीं होता. उसी बच्चे को साथ में रख के मदर इन लॉ, फादर इन लॉ बीमार है, मैं दवा ले जाती हूँ तो मुझे गिल्टी फील नहीं होता, और नहीं होना चाहिए. जो हमारी स्ट्रक्चर में, जैसे ही मैं बाहर जाके काम करने की बात करूँ तो ये गिल्ट का माहौल खड़ा होता है. अरे तेरी बेटी रोएगी, तेरी बेटी का कौन ध्यान रखेगा, अगर वो बीमार हो गई तो हाँ तू बाहर जाएगी तो बीमार हो ही जाएगी, अगर वो रो ही रही है तू बाहर जाएगी तो रोती ही रहेगी. तो ये पूरा माहौल, मैं कहूँगी हमारा समाजीकरण ऐसा है कि हमारी विमेन को काम करने के लिए वो गलत है ऐसा बार बार कहा जाता है कि तुम गलत हो, तुम्हारे बच्चों के लिए तुम्हें हमेशा रहना चाहिए. और इसलिए आज भी, ये पहले की बात नहीं है शीतल जी, आज भी हमारी में, जब हमारी जितनी विमेन है वो सब काम करने के लिए गिल्टी फील करती है, और इसलिए हमारे यहाँ पूरी दुनिया से बहुत कम महिलाएं काम करने जाती हैं. एंटरप्रेन्योरशिप तो खैर एक पार्ट है जी, लेकिन काम करने जाना, और काम में इसलिए जाना कि कुछ इकोनॉमिकली हम कमा सकें. हमारा स्ट्रक्चर माहौल ऐसा है कि विमेन को काम करने की ज़रूरत नहीं है,
ये मेल का ईगो भी कभी कभी गलत सा प्रूव करता, अरे मैं कमा रहा हूँ तुम्हें क्या जरूरत है जाने की। तो क्या महिलाएं काम करें वो सिर्फ इकोनॉमिकली पैसे कमाने के लिए ही कर रही है, ऐसी एक मान्यता है। व्हेन वी लुक एट वुमेन हु कम फ्रॉम इकोनॉमिकली वेल टू डू फैमिलीज, दे फेस इक्वल अमाउंट ऑफ प्रॉब्लम्स, चैलेंजेस, गिल्ट फीलिंग के, सो इट्स नॉट दैट दे नीड मनी एंड दैट्स व्हाई दे आर वर्किंग, इवन दिस इश्यू इज वेरी वेल, वेरी वेरी लेस अंडरस्टूड। सी शीतल जी, व्हाई मेन आर वर्किंग, वो तो कमा के खिलाना है परिवार को, खिलाना है, मतलब अगर उनकी एम्बिशन है कि मैंने पढ़ा है तो मुझे इतना कमाना है और मुझे परिवार को देखना है जी। तो अगर विमेन पढ़ लिख गई हैं और अगर वो काम करना चाहती हैं, काम करना चाहती है, देखिए फाइनेंशियली तो वो पीछे आता है लेकिन काम करना चाहती, मेरी इतनी पढ़ाई है तो मुझे कुछ काम करना है, मैंने इतना इतना सीखा है तो मुझे उसका यूज़ करना जी, बाहर जाके नहीं है, मैं घर के अंदर भी अगर काम प्रोफेशनली काम करना था, हाँ मैंने एक ड्राइंग बना दिया, मैंने कोने में बैठ के कुछ सिलाई कर दिया, ये एक्सेप्टेड है, इसके लिए किसी को मना नहीं किया जाता है, हॉबी तक को आप परस्यू कर सकते हो, उसके लिए कोई गिल्टी नहीं फील करवाता है। लेकिन जैसे ही हम एक प्रोफेशनल लेवल पे काम करने की बात करते हैं तो ये माना जाता है कि महिलाओं का स्थान वहाँ पे नहीं है, और ये समाज में भी माना जाता है, आप जिस ऑफिस में काम करने जाते हो वहाँ भी ऐसा माना जाता है, और इसलिए महिलाएं विमेन सब जगह गिल्टी फील करती है। ऑफिस आती है 9 बजे पहुँचती है तो उनका दिमाग होता है कि अरे घर पे मेरा बच्चा अभी स्कूल गया या नहीं गया। ऑफिस के अंदर भी माहौल ये होता है, जब मेन के बीच में कॉरपोरेट ऑफिस में जाओगे तो जो महिलाएं आगे कह अच्छा चलो कॉफ़ी सर्व करो भाई, सो यू आर अ सर्वेंट देयर ऑल्सो बिकॉज यू आर अ वुमन। ये सवाल है, मतलब अभी हमारा समाज इतना मैच्योर नहीं हुआ है कि हमारी विमेन को बिना गिल्टी फील करवाए विमेन को इक्वल लेवल पे काम दे सके और विमेन इक्वल लेवल पे काम कर सके। सो ये गिल्ट वाली बात है, इसीलिए आज मैं आपसे करना चाहती थी कि हमें गिल्टी तो फीलिंग करवाते रहते हैं लेकिन आपको गिल्टी फीलिंग नहीं करना है। गिल्ट फीलिंग यानी हमेशा ये फीलिंग रहने कि मैं कुछ गलत कर रही हूँ, मैं कुछ गलत कर रही हूँ, बच्चों के साथ गलत कर रही हूँ, हस्बैंड के साथ गलत कर रही हूँ, ये क्या गलत कर रही हूँ जी, ये नहीं होना चाहिए। और इसके लिए मैं आपको कहूँगी कि मैं थोड़ी और बातें शेयर करना चाहूँगी। ज़रूर, बट ये जो गिल्टी फीलिंग है वो सिर्फ दूसरे आपको गिल्टी फील नहीं करवाते, महिलाएँ खुद गिल्टी फील करती रहती हैं देमसेल्व्स, बिकॉज ये एक उनका बहुत दृढ़ मानना होता है कि ये गलत ही है। फॉर एग्जाम्पल, मेरी कई सारी फ्रेंड्स हैं जो देव जस्ट हैड बेबीज, आज इस साल, पिछले साल, 3-4 साल पहले, मोस्ट ऑफ देम डिसाइडेड कि मैं 3 साल का 4 साल का 5 साल का ब्रेक ले लूँगी, आई वुड लाइक टू गिव 100% ऑफ माई टाइम, माई एफर्ट, माई केयर, माई लव टू माई चाइल्ड, एंड दीज आर, आई एम टॉकिंग अबाउट क्वालिफाइड वुमेन, क्वालिफाइड, दे आर लॉयर्स, दे आर चार्टर्ड अकाउंटेंट्स, एंड दे हैव टेकन कम्प्लीट ब्रेक फ्रॉम देयर करियर्स कि 5 साल 6 साल मेरा बच्चा बड़ा हो जाए उसके बाद आई विल रीस्टार्ट माई करियर। कभी कभी ये गैप लंबा भी हो जाता है और उसके बाद वेन दे स्टार्ट अगेन दे लिटरली स्टार्ट फ्रॉम द स्क्रैच। येस, लाइक यू सेड, द सोसाइटी एंड द होल स्ट्रक्चर पुट्स देम अंडर दिस प्रेशर, बट समटाइम्स दे क्रिएट प्रेशर ऑन देयर ओन फॉर देमसेल्व्स ऑल्सो। व्हाट वुड यू लाइक टू से अबाउट दैट? आई वुड अग्री, बट आई वुड से मेरे रोल मॉडल मेरी नानी थी, मेरी दादी थी, मेरी मदर थी। वो कुछ काम नहीं करती थी, कुछ काम नहीं मतलब प्रोफेशनल बाहर काम नहीं करती थी, मुझे गलत नहीं समझना, नहीं तो फिर आप बाद में बोलोगे कि घर के काम में तो इतने पैसे होते हैं, लेकिन वो मेरे रोल मॉडल वे थे। मैंने ये ब्रेक करके अपना एक जीने का तरीका ढूंढा। उन दिनों विमेन इतना इंडिपेंडेंटली एंटरप्रेन्योर लेवल पे नहीं जीती थी, ज़्यादा से ज़्यादा काम करती थी तो वो स्कूल में टीचिंग करती थी क्योंकि एक डेफिनेट आवर्स होते हैं, वेकेशन मिलता है, तो पेरेंट्स भी पसंद करते हैं, ससुराल भी पसंद करता है कि पैसे भी आ रहे हैं और दोपहर के बाद घर भी आ जाती है और वेकेशन में घर का काम भी कर लेती है। मतलब एट द माइंड ऑफ दीज पीपल विमेन आर ऑलवेज द बहू एंड वाइफ इज ऑलवेज कंसिडर्ड एज अ सर्विंग द फैमिली। लेट मी गिव यू एन एग्जाम्पल, मैं थोड़ी सब्जेक्ट से बाहर जा रही हूँ लेकिन मैं कहना चाहूँगी कि एक बार मेरे हस्बैंड के साथ
25 साल 26 साल की शादी के बाद मेरे एक फैमिली फ्रेंड आए हुए थे. उन्होंने कहा कि अशोक भाई आपकी लाइफ, आपकी मैरिज लाइफ तो बहुत बड़ी अच्छी रही. तो हिना बहन आपकी तो बहुत अच्छी रही क्योंकि अशोक भाई ने आपको काम करने दिया. कहा हाँ भाई काम करने दिया तो मैंने किया, अगर नहीं करने देते तो नहीं करती. आई डाउट बट अभी भी ये करने दिया का सवाल है जी. तो उनको जब पूछा गया तो उन्होंने कहा हाँ मैं बहुत सेटिस्फाइड हूँ, इसलिए कि हिना ने घर भी बहुत अच्छा संभाला और बच्चों को भी बहुत अच्छा बड़ा किया. ये मेरे जीवन का सबसे बड़ा शौक था. आई वॉज इन लव, मैंने लव मैरिज किया था. इतने बड़े बड़े भाषण दिए थे कि मैं ये नहीं करूँगी, मैं वो नहीं करूँगी, मैं तो अपने जीवन में कुछ बनूंगी. लेकिन मेरे हस्बैंड के दिमाग में 25-26 साल की शादी के बाद यही था कि हिना ने घर भी संभाल लिया और बच्चे भी बड़े कर दिए. अब ये सोच को मैं नहीं बदल सकती हूँ, ये हमारा कंडीशनिंग है. और मैं भी बहुत स्ट्रेस रही, हस्बैंड को भी खुश करना, मदर इन लॉ को भी खुश करना, सबको खुश करना, तो ये वुमेन के लिए बहुत भारी होता है. और ये काम तो हमें बहुत मुश्किल से करना पड़ता है कि घर भी देखो और अलग से अपना एक इंडिपेंडेंट एक कैरेक्टर बनाओ, एक आइडेंटिटी बनाओ, ये करना पड़ता है. और जो आप मुझसे पूछ रही थी कि इतना सारा गिल्ट होता है, और ये तो विमेन खुद सोचती है, विमेन खुद ही सोचती है, क्योंकि हमें रोल मॉडल ऐसे ही मिलते हैं. मुझे मालूम है कि मेरी जो डॉटर्स हैं, दो डॉटर्स, उनको मैंने कभी नहीं बोला है कि तुम रोटी बनाओगे तो ही तुम अपने हस्बैंड को खुश कर सकोगे. मेरे फादर तो यही कहते थे, यू कैन मेक योर हस्बैंड हैप्पी थ्रू हिज स्टमक. मेरी डॉटर्स ये नहीं करेंगी, क्योंकि मैंने उनको साइकोलॉजिकली इस माहौल से बिल्कुल अलग रखा है. ये शायद वो सोच भी नहीं सकती, इसलिए कि मैंने जो मुझे करना था बिना गिल्ट अनुभव किए किया, बिना डिमांड को क्या कहते हैं, डिमांड की तरफ झुके बिना किया है. और इसलिए ये मेरी डॉटर्स में ये बदलाव आया है. लेकिन अभी हमारे समाज में शायद मेरी डॉटर बोलेगी कि ठीक है तुमको मुझे काम नहीं करना, मुझे शादी नहीं करनी, मुझे डर इसी का है कि इसीलिए वो शादी नहीं कर रही, क्योंकि उस तरफ मैन आर नॉट येट रेडी टू टेक वुमेन एज एन इंडिपेंडेंट पर्सन. या मे बी सोसाइटी इज स्टिल गोइंग थ्रू दैट ट्रांजिशन एंड ट्रांसफॉर्मेशन. आई वुड जस्ट लाइक टू शेयर विद यू कि मैं पिछले साल ऑन 8th March आई वॉज इन्वाइटेड टू टॉक टू चार्टर वुमेन चार्टर अकाउंटेंट्स, अबाउट 70-80-100 वुमेन चार्टर अकाउंटेंट्स विद देम. यू टॉक अबाउट एंटरप्रेन्योरशिप, कैसे इंडिपेंडेंस कैसे आता है वुमेन में और किस तरह से उनको डेवलप किया जाता है. तो मेरी टॉक के बाद कितनी लड़कियाँ आई, उन्होंने बोला कि आपने कितनी सच्ची बात की. देखिए मैं ये गाउन पहन के आई हूँ, लेकिन मैं घर से गाउन बैग में ले आई थी, यहाँ आके बाथरूम में मैंने कपड़े बदले और तब मैं आई. अब ये किस तरह का माहौल है आज की तारीख में कि एक चार्टर अकाउंटेंट जो शायद लाख रुपया कमाती है उसको भी कपड़े पहनने के लिए ये गिल्ट फीलिंग होती है कि मैं उनके सामने ऐसा नहीं कर सकती. ये हमारा समाज है. और मैं कहना चाहूँगी कि हमारा समाज दूसरे देशों के हिसाब से इंडिया, पाकिस्तान और इंडिया बहुत पिछड़े हुए हैं. यूएन की रैंकिंग में हमारा देश बहुत पीछे. आप बता रहे थे एक हार्वर्ड स्कूल ऑफ बिजनेस में एक स्टडी किया गया है इसी टॉपिक को लेकर. उस टॉपिक के लिए मैं थोड़ी देर से बात करूंगी, लेकिन उससे पहले मैं ये बात करना चाहूंगी कि मैंने बच्चे जब मेरी डॉटर का जन्म हुआ, फर्स्ट डॉटर शीतल का जन्म हुआ, तो मैं मानती हूँ कि 3 महीने 4 महीने 8 महीने 10 महीने 1 साल तक आप काम नहीं कर सकते क्योंकि उनकी ज़रूरत होती है. लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि आप काम करना बिल्कुल बंद कर दो और बच्चे को आप इतने डिपेंडेंट बना दो कि बच्चा आपका आपके बिना रह ही ना सके. ये बहुत बड़ा एक सवाल है. हमारी विमेन को ऐसा होता है कि मेरा बच्चा मेरे पेट पे सो जाता है बस, वो मेरे बिना सो नहीं सकता, मेरा बच्चा मेरे बिना खाता नहीं है, मेरा बच्चा मेरे बिना जाता नहीं है. ये हमारी महिलाओं की सोच है. या मैं कहूँगी कि मैं 4 महीने की शीतल को मेरे मदर के घर से लेके आई थी. 5वें महीने मैंने सोचा घर आके, जब 5 महीने की हुई, कि क्या मैं दिन भर इसको खाली दूध पिलाऊंगी
और खाना बनाऊंगी, नथिंग डूइंग. मैंने आई एम अ डांसर, क्लासिकल डांसर. मैंने कहा मैं पूरा डांस का शो, खुद का नहीं लेकिन पूरा डांस, 60 आर्टिस्ट को लेके मैं डांस का प्रोग्राम करूंगी. और मैंने पाँचवें महीने, शीतल जब 5 महीने की थी तब मैंने डांस के प्रोग्राम की शुरुआत की. जब वो 7.5 महीने की थी तब मैंने फुल फ्लेज 3 घंटे का डांस का प्रोग्राम स्टेज पे दिया था. मैंने मेरी बेटी को विंग में सुला के रखा था, मैंने गिल्टी नहीं फील किया था. मैंने वहाँ दूध की बॉटल, नींबू पानी की बॉटल लगाए रखी थी और मेरी मेड को बिठा दिया था कि देखो रोए तो उसके मुंह में डाल देना. डांस करते वक्त मुझे पता चलेगा कि वो नहीं रहती, मैं विंग से आके इधर से पिला के पीछे से घूम के फिर आ जाऊँ. तो मतलब मेरा कहने का ये है कि आपको अपना जो भी काम करना है आप कर सकते हैं, आपको गिल्टी फील नहीं करना. ये तो हुई उसकी बात. उसके बाद जब मैंने इस बच्चे को स्कूल में रखा, जब स्कूल जाने लगी तो मैंने ऑफिस जाना शुरू कर दिया. सब मुझे आसपास बोलते थे कि तुम गलत कर रही हो, तुम्हारा बच्चा बिल्कुल बेकार हो जाएगा. तो मैं ये कहती हूँ जिनके पेरेंट्स हमेशा घर में रहते तो कौन से जवाहरलाल नेहरू और इंदिरा गांधी को उन्होंने तैयार किया, कहाँ है. तो ये गिल्टी फील करने की बात नहीं है, लेकिन इस उसे करने के लिए हमारी मदर्स का एक एक गोल बहुत अच्छा होना चाहिए कि उसको अपने बच्चों से क्या सिखाना है, उन्हें क्या बनाना है, डिपेंडेंट बनाना है या इंडिपेंडेंट. मैं काम करती थी, फिर मेरी दूसरी बेटी आई, 2 बच्चे थे. मैं ऑफिस जाती थी तो दोनों को लगता था मम्मी, सबकी मम्मी घर में रहती है, आप तो ऑफिस चले जाते हो. तो मुझे उनको समझाना पड़ता था. मुझे तब कहीं कहीं गिल्ट होता था कि अरे मैं भी घर में रहूं. लेकिन मैं उनको पूछती थी कि तुम लोग भी तो स्कूल जाते हो, नेक्स्ट ईयर कहाँ जाओगे. तो छोटी बेटी बोलेगी 1st स्टैंडर्ड में, बड़ी बेटी बोलेगी 8th स्टैंडर्ड में पढ़ूंगी. मैंने कहा क्यों, कहते हम बड़े होंगे तो हम काम करेंगे, हम अच्छा सीखेंगे. तो मैं उनको पूछती थी तो मम्मी को अच्छा नहीं सीखना है. सो मम्मी जब ऑफिस जाती है तो अच्छा सीख के आती है. ये सीख उन्होंने इतनी अच्छी तरह से अपनाया कि उन्होंने मुझे रोज बोला मम्मी 10 बज रहे जाओ ऑफिस, मम्मी कोई जल्दी नहीं है, आप अपना अच्छा काम करके आना. मेरी छोटी बेटी 3 साल की थी, जब मैं आती थी तो पूछती थी हाउ इज योर वर्क मॉम, डिड यू वर्क वेल. तो ये इसलिए हुआ कि मैंने उन सब बातों को गिल्ट में से हटा दिया. तो मैं कहना चाहूंगी हर महिलाओं को कि प्लीज डोंट फील गिल्ट. यहाँ शीतल बेन आपका ये सवाल था कि भाई बिजनेस, हार्वर्ड बिजनेस स्कूल में एक स्टडी हुआ है जी कि द वुमेन हु आर वर्किंग आउटसाइड एंड वुमेन हु आर वर्किंग एट होम. सो चिल्ड्रन ऑफ वर्किंग वुमेन एंड चिल्ड्रन ऑफ वर्क एट होम वुमेन, उन दोनों में क्या फ़र्क है. अगर हम ये कहें कि हम गिल्टी फील करें, मदर बाहर जाती हैं तो वो ध्यान नहीं रखती हैं, अगर ऐसा है तो ये हो गया कि सारी काम करती महिलाएँ, महिलाओं के यहाँ तो सफर, उनके बच्चों का डेवलपमेंट नहीं होता, वो सारे अंडर डेवलप्ड होते हैं. लेकिन ये स्टडी, दूसरे की बात बाद में स्टडी की करती हूँ, उससे पहले मैं कहूँगी मैं काम करती रही. मेरी बड़ी डॉटर है शीतल, वो MBA है, छोटी डॉटर है वो चार्टर्ड अकाउंटेंट. और ये मैं कहना चाहूँगी कि मैं और मेरे हस्बैंड दोनों साइंस ग्रेजुएट्स हैं. माई हस्बैंड वॉज एन इंजीनियर, आई एम ए मास्टर्स इन साइंस एंड परस्यूइंग PhD. कभी मैंने ये मेरे गिल्ट की भाई मैं साइंस में हूँ तो उनके बच्चों को साइंस में ही पढ़ना कभी नहीं किया. उनको ये समझाया कि आप जो पढ़ना है पढ़ो, आपको जो करना है करो, आप खुद अपने आप डिसीशन लो. ऑफिस में जाती थी तो मैं कहती थी मैं आऊँगी 5 बजे, 6 बजे आऊँगी तो अपना दूध पी लेना, अपना होमवर्क कर लेना, तब हम 6 बजे हाइड एंड सीख खेलेंगे. तो बच्चे मेरे जब मैं घर वापस आती थी तो पढ़ लिख के तैयार होते थे और खेलने के लिए तैयार हो जाते थे. तो जब ये स्टडी हुआ तो उसमें ऐसा आया कि हैप्पीनेस ऑफ द चाइल्ड ऑफ अ वर्किंग मदर एंड हैप्पीनेस ऑफ द चाइल्ड ऑफ अ वर्किंग एट होम मदर में कोई फर्क नहीं होता. हैप्पीनेस इंडेक्स आर सेम विद देम. उसका मतलब क्या हुआ कि विमेन को जरूरत से ज्यादा घर रहने की जरूरत नहीं है, सेक्रीफाइस कर देने की जरूरत नहीं है, अपने आप को सेक्रीफाइस नहीं करो. ये कोई माता का हम ये आशीर्वाद नहीं लेना है, आपको अपनी आइडेंटिटी बनाए रखने की है. लेट मी टेल यू कि आपके बच्चे आपको ज्यादा अप्रिशिएट करेंगे. जो बड़े होके
12 साल के 14 साल के बच्चे अभी मेरे पास पेरेंट्स आते हैं कि मैडम कुछ सुनते ही नहीं हमारे बच्चे। क्यों सुनेंगे? क्योंकि जब छोटे थे तब आपको लगता था मैं जो कहती थी वो करता था, मैं कहती थी रोटी खा ले तो खा लेता था, मैं कहती थी टीवी मत देख तो नहीं करता था, लेकिन अभी तो करता है क्योंकि अभी उसकी खुद की सोच है। आपने ये नहीं सिखाया उस वक्त कि तुम्हारी सोच अपने आप करनी है। हमने उनको इतना डिपेंडेंट बनाया कि जब वो समझने लग गया तो बच्चा आपकी बात सुनता नहीं है। और इसलिए पेरेंट्स को लगता है कि हम काम नहीं करना चाहते हैं, अगर हम काम नहीं करेंगे, काम करेंगे तो बच्चा हमारी बात सुनेगा नहीं। नहीं, ऐसा नहीं है। बच्चे को आप काम करोगे, आप समझाओगे तो बच्चा आपके काम को अप्रिशिएट करेगा और लाइफ टाइम तक आपको रिस्पेक्ट करेगा। ये आपको ज़रूरी है। सेकेंड, हार्वर्ड स्कूल में जो एनालिसिस हुआ उसमें ये कहा गया कि वीमेन हु आर वर्किंग वीमेन आर मोर रिस्पेक्टेड इन द फैमिली, इन द कम्युनिटी एंड एट द नेशनल लेवल दे कॉन्ट्रीब्यूट द नेशंस डेवलपमेंट। और ये बच्चे इस बात को लेकर अपने माता के लिए बहुत गर्व अनुभव करते हैं। आई वुड जस्ट लाइक टू टेल यू वन इंसिडेंट इज कमिंग हियर टू माई माइंड कि जब मैं सॉरी टू इन द मीन टाइम इफ यू व्यूअर्स इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस प्लीज टाइप सो दैट वी विल बी एबल टू आस्क डॉक्टर हिना शाह एंड शी विल बी एबल टू डायरेक्टली एड्रेस देम। कहना चाहूंगी कि आई एम अ क्लासिकल डांसर। मेरी बहुत इच्छा थी कि मेरे बच्चे भी डांस करें, लेकिन मेरे दोनों बच्चे औरंगजेब थे। तो उसमें अब देखिए मुझे क्या बनाना था मेरे बच्चों, जब उनका जन्म हुआ तो मुझे बनाना था ऐसे अच्छे इंसान बने, इतने इंडिपेंडेंट बने कि अपनी ज़िंदगी को अपनी तरह से जीने की क्षमता रखे, अपनी लाइफ को अपनी तरह से जीने की शक्ति रखे विदाउट फीलिंग गिल्टी कि ये सही नहीं है गलत नहीं है। ज़िंदगी में अगर सही कर रहे हो तो सब कुछ सही है। इंसिडेंट्स कहना चाहूँगी, शीतल वॉज इंटरेस्टेड इन परसुइंग हर फिल्म करियर, तो मैंने कभी मना नहीं किया। मैंने कहा जाओ जी ले अपनी ज़िंदगी, अच्छा बुरा तुम्हें मैंने सब कुछ सिखाया, तुम्हें अपने आप डिसाइड करना है कि तुम क्या कर सकते हो। और एक सफल एक्टर की तरह उन्होंने काम किया। दूसरी बात यह है कि जब छोटी थी तो उसके हर एक्टिंग में मैं नहीं जा सकती थी। उनके स्कूल का प्रोग्राम होता था, सब होता था, तो कितनी बार ऐसा होता था मैं नहीं जा पाती थी। तो मैंने उस वक्त गिल्टी नहीं फील किया। मैं कहती थी अच्छा शीतल कोई बात नहीं, अभी नहीं आ सकती हो ना, थोड़ी बड़ी हो जाओ, हम लोग दोनों साथ में ही डांस करेंगे। बट यही चीज़ है, दीज आर द स्मॉल स्मॉल थिंग्स विच पुट द वीमेन इन सो मच ऑफ गिल्ट कि इस वजह से मैं मेरे बच्चे के एनुअल डे में नहीं जा पाऊंगी, मैं मेरे बच्चे के डांस शो में नहीं जा पाऊंगी, आई विल नॉट बी देयर व्हेन शी रिक्वायर्स मी टू पुट मेकअप ऑन हर, दैट इज व्हाई आई विल नॉट वर्क। 99% ऑफ द गर्ल्स द वीमेन हुम आई नो दे थिंक लाइक दिस एंड आई थिंक देयर इज नो अदर वे दैट दे हैव थॉट, बिकॉज एक प्रीडोमिनेंट थॉट यही है कि अगर मैं फिजिकली वहां प्रेजेंट नहीं हूं तो मेरा बच्चा इमोशनली साइकोलॉजिकली और प्रैक्टिकली सफर करेगा एंड आई डोंट वॉन्ट दैट। ये इतना स्ट्रॉन्ग बिलीफ है दैट इट इज आई डोंट थिंक दे थॉट अबाउट इट इन एनी अदर डिफरेंट वे। मैं कहूँगी इस थॉट से बाहर आइए। अगर बच्चा जन्मता है आपके पास सो जाता है तो उसको किसकी ज़रूरत है, आपकी कितनी ज़रूरत है उसको? दूध के पीते वक्त दैट्स इट, उसके बाद आपकी ज़रूरत ही नहीं है उसको, मतलब। और ये इस स्टेप को आप देखें तो एक साल का होता है तब, डेढ़ साल का होता है तब, दो साल का होता है, उसकी ज़रूरत के वक्त आपको रहना है, उसे डिपेंडेंट नहीं बनाना है, उसे इंडिपेंडेंट बनाना है। और ये अगर आप उनको सिखाओगे तो आप खुद यहाँ बैठे और आपका बच्चा अपना काम कर सकता है तो आपकी ज़रूरत कम होती है। आपने ये कैसे किया? बिकॉज जैसे कि आप काम करते थे तो 8 घंटे की ऑफिस होती होगी, ट्रैवल होता होगा, यू मस्ट हैव बीन ट्रैवलिंग फॉर अ वीक, 10 डेज, 3 वीक्स, 1 मंथ, तो तब आप कैसे, हाउ डिड यू मेक योर चिल्ड्रन फील दैट यू आर ऑलवेज अवेलेबल? वो साइकोलॉजिकल होता है। मैं कहती थी देखो तुम्हें ज़रूरत होगी तो मैं 24 घंटे के अंदर वापस आ जाऊँगी, तुम्हें कुछ भी होगा आई एम ऑलवेज देयर। तो ये मैंने मेंटली हमेशा उनको तैयार किया था। और जब भी अगर उनको ज़रूरत पड़ी, नाक में कुछ चला गया, तो मैं दौड़ के आ जाती थी, मैं ऑफिस छोड़ के आ जाती थी। वो कहते थे आज ऑफिस नहीं जाओ, मेरी तबीयत अच्छी नहीं, तो मैं नहीं जाती थी। मुझे जापान जाना था, मेरी छोटी बेटी को बहुत बुखार आया, मैंने कहा मैं जाऊँ, कहती नहीं आप नहीं जाओ, मैं नहीं गई। तो ये विश्वास तो उनको ज़रूर दिलाना है, लेकिन उसके लिए गिल्टी फील नहीं करनी।
और नाइदर आई वॉन्टेड माई चाइल्ड टू फील कि हाँ मम्मी आप मेरे लिए नहीं जा सके. नो, जब हमारे घर में एक दूसरे को ज़रूरत होती है तो हमको एक दूसरे के लिए काम करना ही है. तो ये गिल्टी फीलिंग मैं पहले करती थी, लेकिन जब मैं बड़ी होती गई मेरे बच्चों के साथ, मैं समझती गई कि बच्चों की ज़रूरियात को मैं पूरा करूँ. और इमोशनली अगर मैं उनको हमेशा कहूँ कि आई एम ऑलवेज विथ यू और उनको ज़रूरत है तब मैं पहुँच जाऊँ, तो साइकोलॉजिकली दे बिकम वेरी वेरी सिक्योर एंड वेरी हैप्पी दैट माई पेरेंट्स आर देयर. मुझे याद है मैं एक मेरी बेटी को उस डांस स्कूल में छोड़ने जाती थी, एक उसकी फ्रेंड होती थी, कहती मेरी मम्मी तो मुझे छोड़ती नहीं डांस क्लास में, जाती तो भी बाहर बैठी रहती है, मुझे 10 मिनट के लिए कि फ्रेंड्स के साथ नहीं छोड़ने देती. तो माई फ्रेंड्स इफ़ यू आर लिसनिंग आई वुड टेल यू दैट डोंट बिकम अ मदर लाइक दैट, कि आप उनके सर पे बैठे रहो, वो जहाँ जाए उसके पीछे पीछे जाओ, उनको अपने आप जीने दीजिए. और प्लीज़ डोंट फील गिल्टी, आप समझाइए उनको. आपके बच्चे खेलने जाते होंगे तो 5 बजे आपने कहा होगा कि वापस आ जाना, 6 बजे आते हैं, तो आप क्या कहते हो? डांटते होंगे, 6 बजे बोला था क्यों नहीं आए? नहीं, ये नहीं करना, इसके लिए कोई बात नहीं, मज़ा आ रहा है ना आपको खेलने में, खेलो, लेकिन कल 5 बजे आ जाओ. जब मैं इस तरह से मेरे बच्चों को रखती थी तो जब कभी मुझे ऑफिस से देर होती थी आने में, तो मेरे बच्चों को मैं कहती कि आज मुझे थोड़ी देर हो जाएगी, कोई बात नहीं मम्मी, अच्छा से काम करना. देखिए ये छोटी छोटी बात से ही मैंने मेरे गिल्ट को अलग किया. मैं जब डांस करती थी तो मैं साथ में रखती थी, घुंघरू पहना देती थी, नहीं करते थे बस अब नहीं करना, फाइन, सो आई डोंट फील गिल्टी फॉर डांसिंग. नाइदर डिड यू फोर्स देम, नो, करना ही है, आपको सीखना ही है, क्योंकि ये मेरा ड्रीम है कि मैं आपके साथ डांस करूँ. नहीं, मैंने कभी मेरे बच्चों, मेरे ड्रीम्स तो बहुत रहे, लेकिन मेरे ड्रीम्स मेरे बच्चों के बने ये मैंने कभी नहीं सोचा, और उनके ड्रीम मेरे रहे ये मैंने हमेशा सोचा कि अच्छा तुम्हें ये करना है, चलो हमारे ड्रीम साथ में रहेंगे. तो हर वक्त, यहाँ तक कि 10th 11th में जब बच्चे आ जाते हैं तो पेरेंट्स काम छोड़ देते हैं सोच के कि मेरे बच्चे नहीं कर सकते. अरे ये तो वक्त आया है कि आपके बच्चे को आपने 14 साल में जो सिखाया है वो बच्चा प्रूव करेगा, उस वक्त आप उसके ऊपर क्यों विश्वास नहीं रखते? काम छोड़ के 1 साल घर पे बैठते हैं, क्यों विश्वास नहीं रखते हो? तो विश्वास रखिए, जिस दिन आप अपने बच्चों के ऊपर, when you will start believing in your children, you will not feel guilty. They will not feel guilty for doing anything. They will do. इतनी हिम्मत ज़रूर देना कि बेटा बेटी फेल हो गए कोई बात नहीं, लेकिन आजकल ऐसा नहीं है. एवरी मदर वॉन्ट्स देयर चाइल्ड टू बी द टॉप मोस्ट पर्सन, एवरी मदर they want their child, acha tere se wo zyada marks leke aaya, because that has become the benchmark of parenting, ki agar aapka bachcha top pe nahi hai to aapne kahin galti ki. To ye aapka jo benchmark hai, aaj corona mein kya benchmark ban gaya hai, sabhi ghar pe baithe, sabhi bachche ghar pe hain, aur dekhiye koi bachcha padhne mein acha hai to koi bachcha dance mein acha hai to koi bachcha khelne mein acha hai koi bachcha business karne mein acha hai, ye samajh ke pure vishwas ke sath अगर आप पेरेंटिंग करोगे, बच्चा कम मार्क्स लाया इसकी गलती क्यों हुई, ये तो टीचर की गलती होगी, तुरंत ब्लेम करना, तो बच्चा भी सीखेगा कि हाँ मैं तो आई एम एब्सोल्युटली फाइन, ये टीचर की गलती है, आई एम ओके बट अदर्स आर नॉट ओके. ये माहौल हमने पूरा किया. मदर्स हमेशा से नहीं मेरा बच्चा तो बड़ा होशियार है. हमारे घर में भी कभी कभी होता है, हमारी मेरी ग्रैंड चाइल्ड को लेके उसकी मदर हमेशा फील करती है मेरा बच्चा वाह, तो उसके लिए है वाह, लेकिन दुनिया में बहुत सारे वाह बाहर पड़े हुए हैं. तो ये स्वीकार करके अगर आप बच्चे को बड़ा करोगे तो आप कभी उसकी कम मेहनत, कम मार्क्स आए, कम परफॉर्म किया, उसके लिए अपने आप को गिल्टी नहीं पाओगे. और ये सीखना बहुत ज़रूरी है, तभी आप एक वुमन के हिसाब से आप एक खिल के, एक इंडिपेंडेंटली ग्रूमिंग टाइप से अपने जीवन को जी सको. I'm not saying being a mother, being a wife is a great experience. Enjoy that experience. जब बच्चे का जन्म होता है तो उसके पास कोई experience नहीं होता है. हम जो करते हैं वही उस experience को लेके वो बच्चा बड़ा होता है. तो आप वो करें, आप guilty के साथ करोगे तो वो बच्चा बड़े होने में बहुत परेशानी होगी. कभी कभी क्या होता है, मदर को लगता है मैं नहीं हूँ तो मैं बच्चे के लिए आइसक्रीम ले जाती हूँ, बेचारा पूरा दिन नहीं है ना, हाँ चॉकलेट खिला देती हूँ आज, और एक चॉकलेट की जगह 10 चॉकलेट लेके आती हूँ,
बच्चे ने क्या सोचा, हाँ माई मदर इज रॉन्ग इसलिए मुझे चॉकलेट दे रही। अगर मदर बाहर जाती हैं तो एक खिलौने के बदले 10 खिलौने ला के दे देती हैं। हर जगह उनको ऐसा लगता है। और जब बच्चा बड़ा होता है, जब मदर नहीं लाती हैं तो कहते तुम तो गलत हो, यू आर नॉट ऑल राइट। पूरा चाइल्ड डेवलपमेंट में फ़र्क आ जाता है। बच्चा हमेशा मदर को अलग तरीके से देखना शुरू, अरे अरे तो उस दिन मेरे लिए 3 खिलौने लाई थी, आज नहीं लाई, सो यू आर नॉट ऑल राइट। सो प्लीज़ योर बिहेवियर शुड बी कंट्रोल्ड इन सच अ वे, डोंट गिव अप योर स्टेटस एज मदर। डोंट एवर थिंक दैट योर चिल्ड्रन आर योर फ्रेंड्स, नो दे आर नॉट, दे आर नॉट, दे आर नॉट ऑफ योर लेवल, प्लीज अंडरस्टैंड दैट दे आर नॉट योर फ्रेंड। यू कैन टॉक फ्रेंडली, योर चिल्ड्रन कैन टॉक फ्रेंडली टू यू, ये माहौल ज़रूर दीजिए। लेकिन हम क्या करते हैं, वो भूल जाते हैं। एक मदर तरीके पेरेंट्स का, पेरेंटिंग को अपना पेरेंट्स का ओहदा रखना है। लेकिन जब छोटे होते हैं तो वाह मेरा बेटा, वाह मेरा बेटा, राजा बेटा, उनको यही दिखाते हैं कि यू आर द ओनली परफेक्ट पर्सन। और जब उनकी ये इमेज टूटती है, जब मदर के पास से भी टूटती है कि बेटा तू आज ठीक नहीं कर रहा है, तो वो नाराज़ हो जाता है, बच्चा मुंह फुला के घूमता है, उसको पेरेंट्स के ऊपर से विश्वास कम हो जाता है कि पहले तो रोज़ मम्मी चॉकलेट लाती थी, आज तो नहीं लाती हैं क्योंकि मैंने कुछ गलत किया। और मदर बोलेंगी हाँ तूने उस दिन ऐसा किया था ना इसलिए दिया, इस बार नहीं किया तो तूने नहीं किया ना। ये छोटी छोटी बातों को ध्यान में रख के अगर हम बच्चों का डेवलपमेंट करें, पेरेंटिंग करें, क्लियर पेरेंटिंग, इट्स अ वेरी सिंपल प्रोसेस। बच्चे को क्या बनाना चाहते हैं वो आपके दिमाग में आप सोच के रखिए। मैं तो चाहूँगी कि आप अपने बच्चे को इंडिपेंडेंट बनाएं। इंडिपेंडेंट यानी अपने आप सोचना सिखाए, अपने आप काम करना सिखाए, उनको ऐसा सिखाए कि तुम अपने आप में पूरे हो, यू आर इनफ इन योर सेल्फ, यू डोंट हैव टू बी वरीड अबाउट इट कि उसने ये कमा लिया, उसने ज़्यादा कमा लिया, उसको मेरे से ज़्यादा मार्क्स आ गए तो ये ठीक नहीं है। मेरी बेटी जब छोटी थी तो उसकी बहुत अच्छी फ्रेंड थी, उसके उसके ज़्यादा अच्छे मार्क्स आए तो मुझे आके कहती अब मुझे नियोमी बिल्कुल पसंद नहीं है, नहीं नियोमी नहीं क्या नाम था उन्नति, उन्नति मुझे पसंद नहीं है क्योंकि उसको मेरे से ज़्यादा मार्क्स आ गए। मैंने 5 दिन छुट्टी लेके उसको घर पे समझाया बिकॉज मैंने ये नहीं बोला कि अच्छा तो उससे ज़्यादा मार्क्स ले आना, नहीं वो मैं कह सकती थी और वो ला भी सकती थी, लेकिन मुझे उसको गलत तरीके से कम्पीट करना इस दुनिया में नहीं सिखा। मेरा ऑब्जेक्टिव ये था कि वो एक बहुत सेटिस्फाइड इंडिविजुअल की तरफ बढ़ी, किसी से जलसी नहीं करना, किसी को ज़्यादा मिल रहा है तो अपने आप में खुश रहो, तुम्हें जो मिला है तुम मेहनत करो, अगर वो अच्छा करती है तो उसको कंग्रेचुलेट करो, उसके लिए खुश रहो। ये बहुत सारी बातें ऐसी होती है जो हमें अपने आप में गिल्ट फील करने से बहुत दूर रखते हैं। और ये मैं चाहूँगी कि आप भी अपने बच्चों के साथ गिल्टी फील नहीं करो। आप ऑफिस जाते हो तो जाइए, कल को वो स्कूल जाएगा तो फिर बिल्कुल जाएगा, आपके सामने भी नहीं देखेगा बच्चा। मैम एक क्वेश्चन है, फर्स्ट ऑफ ऑल दिलरुबा जी फ्रॉम ढाका इज ऑनलाइन एंड शी इज विशिंग यू, एंड स्वाति कामरा इज आस्किंग दैट हाउ टू मेक चिल्ड्रन मैनेज फेलियर। सबसे पहले तो बच्चों की पूरे दिल से तारीफ करना बंद कर दो। आप बच्चे को क्या सिखाते हैं, बच्चा जब गिर भी जाता है तो अरे गिर गया, अरे स्कूल में चिट्ठी लिख देते हैं कि वहाँ तो बद पत्थर है, आपके स्कूल में ध्यान नहीं रखा जाता, टीचर्स ध्यान नहीं रखते हैं, ये ध्यान नहीं रखते, गिरने तो बच्चे को। बच्चे को अपने आप होमवर्क करने दीजिए। मुझे नहीं पता है आपके बच्चे कितने बड़े हैं, लेकिन बच्चे को अपने आप सारी चीज़ें करना सिखाए। अगर वो अपने आप करेंगे तो फेल हो जाए तो आप डांटो नहीं, बिकॉज इट इज़ हीज और हर परफॉर्मेंस। आपके एक्सपेक्टेशंस कि मेरे बच्चे को 100 में से 100 आना चाहिए, उसको छोड़ दें। जिस दिन आप अपने एक्सपेक्टेशंस छोड़ दोगे तो आपका गिल्ट कम हो जाएगा। आप अपने बच्चे को जैसे है वैसे स्वीकार लोगे। अगर बच्चे ने अच्छा नहीं किया कोई बात नहीं, यही कहना है, उससे कुछ नहीं होता। आसमान कल भी नीला ही रहेगा, सूरज कल भी सुबह निकलेगा, चांद कल भी आएगा, लेकिन अगर आपको फेल हो गए हो, अच्छा करना है, अगर एग्ज़ाम की बात है
तो ये सिखाइए कि आज 150 में से 20 मार्क्स आए, ठीक है, कल हम 22 लेंगे। उनको एक एक गोल, छोटे छोटे गोल सेट करना सिखाइए ताकि वो फेलियर में से सक्सेस की तरफ जा सके। और ये सिखाइए कि फेल तो हो जाओगे, मतलब ये नहीं बोलना है कि तुम फेल हो जाओगे। अच्छा, उसने ड्राइंग बनाया, उल्टा सीधा बनाया, तो भी हम क्या कहते हैं, अरे वाह क्या बात है, ऐसा नहीं करो। अच्छा बनाया, लेकिन ये कुत्ते जैसा लग रहा है, तुमने डॉग बनाया, ये डॉग लग रहा है, उसी को बताने दीजिए कि ये नहीं लग रहा है। तो ये अपने आप समझ जाएंगे कि फेलियर कैसे हम मैनेज करें। फेलियर के वक्त उनको सपोर्ट कीजिए कि चलो तुमने डॉग बनाया या डक बनाया, या डक नहीं लगा, चलो जाके देखते हैं डक कैसा होता है। देखिए ऐसा होता है, बच्चा अपने आप सीखेगा। और वो फेलियर है, ऐसा नहीं सिखाइए हर दिन, आज भी मेरे पास फेलियर तो आज भी है, ये ज़िंदगी का नियम है और ये रहेगा हमेशा। बच्चे ने होमवर्क नहीं किया, कोई बात नहीं। आज बच्चे ने खाना नहीं खाया, कोई बात नहीं। मैम, एक लास्ट क्वेश्चन लेते हैं बिफोर वी फिनिश दिस सेशन, इज दैट समबडी इज आस्किंग दैट नाउ योर चिल्ड्रन आर ग्रोन अप एंड व्हेन यू लुक बैक व्हाट हाउ डू यू फील दे हैव टर्नड आउट, और क्या आप अपने पेरेंटिंग में या जर्नी में विथ योर चिल्ड्रन को चेंज करना चाहेंगे? मुझे तो ऐसा लगता है, अब आपको ये सवाल तो मेरे बच्चों को पूछना चाहिए, लेकिन मुझे तो ऐसा लगता है कि मैंने बच्चों को बहुत इंडिपेंडेंट बनाया है, मेरे से हो सका उतना मैंने उनको सपोर्ट किया है और उनको ज़िंदगी जीने के इतने सारे चॉइसेस दिए कि आज भी उनको जैसे जीना है वो जी सकते हैं। ये मैंने सिखाया है और इसके लिए मुझे कभी अफसोस नहीं हुआ है कि मैंने कुछ गलत सिखाया है। जो अभी सवाल आया था फेलियर का, वो बहुत जगह फेल हुए, जो करना चाहते थे उससे नहीं कर पाए, उससे नहीं पहुंच पाए, तो भी आज वो जो भी करते हैं उसके पीछे पूरी स्ट्रगल के साथ काम कर सकते हैं, उतनी उसकी शक्ति है। और आपने जो सवाल किया कि आपको फिर से अगर उनको सिखाना है तो क्या सिखाना चाहूँगी, मैं फिर से उनके बचपन में जाना चाहूँगी और फिर वही चीज़ें सिखाऊँगी जो मैंने आज तक सिखाया है, क्योंकि दैट वॉज़ अ ग्रेटेस्ट फीलिंग फॉर मी टू ग्रूम देम अप, टू मेक देम वेरी केपेबल इंडिविजुअल्स। एंड लेट मी टेल यू, सब कहते थे बेटियाँ, लेकिन मैं कहूँगी दे आर मोर देन इनफ टू लिव अ वंडरफुल लाइफ एंड टू हैव अ ग्रेट सपोर्ट टू मी। सो मैं फिर से उनको कुछ नया सिखाना नहीं चाहूँगी। थैंक यू, थैंक यू सो मच, थैंक यू। द ऑडियंस हैज़ बीन फुल ऑफ क्वेश्चन, वी विल ट्राई टू आंसर देम, टाइप द आंसर्स फॉर यू, बट एक लिमिटेशन है इन टर्म्स ऑफ टाइम फॉर दिस फेसबुक लाइव। So, एक एडवाइस, यस, लास्ट थिंग इज, व्हाट वुड यू लाइक टू टेल टू द मॉम्स एंड द वर्किंग मॉम्स आउट देयर? मॉम्स, मदर्स, वाइफ्स, एंजॉय योर लाइफ, नेवर फील गिल्टी, आप जो कर रहे हो वो सही कर रहे हो। बच्चों ने कुछ गलत किया है तो आप गिल्टी फील नहीं करो। आज से 20 साल के बाद आप मुझे यही कहोगे तो एंजॉय योर लाइफ, एंड एंजॉय योर लाइफ with freedom, not by feeling guilty. आप जो कर रहे हो सही कर रहे हो, हाँ as a woman आपकी ड्यूटी थोड़ी ज़्यादा रहेगी, तो उतनी तो शक्ति हमारे में है और आप में भी है और आप ज़रूर करोगे। All the best to you. Thank you so much. This was a very very interesting and inspiring talk, I must say. Thank you Dr. Hina Shah for being part of this Facebook live, and we will be connected, audience. And see you soon again with another interesting topic. Goodbye for now. Thank you. Thank you.